अरे वाह मोम, ये लो, मुझे ये चाहिए। अरे बेटा ऐसी फालतू चीजें नहीं लेते, पूरा का पूरा पैकेट ले लेती हूँ तुम्हारे लिए, अब ठीक है ना? हाँ हाँ ठीक है। अरे वाह मोम, मुझे ये चाहिए। अरे बेटा मैंने कहा ना ऐसी फालतू चीजें नहीं लेते, पूरा का पूरा पैकेट ले लेते हैं कुछ इस तरह से, अब ठीक है ना बेटा? अरे हाँ मोम, आज तो शॉपिंग करने का मजा आ रहा है। मोम ये देखो, मुझे ये वाली जूस की बोतल चाहिए। बेटा कितनी बार बोले ऐसी फालतू चीजें नहीं लेते, जबकि पूरा का पूरा ही डिब्बा उठा लेते हैं, देख कुछ इस तरह से, अब ठीक है ना? वाह मोम, आज तो बहुत सारा शॉपिंग कर लिया, चलो अब घर चलते। चलो टिंकी बेटा घर चलते हैं, नींद आ गई है क्या? अरे यार, ये तो पूरा खाली है, ये तो सपना था।